मुझे यहाँ पर छोड़ के जाना है इस बियर जंगल में। अभी मैं इस बियर जंगल में, मेरे पास कुछ है बुनियादी औजार और टेक्निक, और इस टेक्निक से मैं आपको इस जंगल में सर्वाइव का तरीका बताऊंगा। इस बियर जंगल में कैसे आप जान बचा के बाहर निकल सकते हैं। चलिए।